नमस्कार दोस्तों देखिए गर्मियों का सीज़न आ चुका है। एक बार अपने सभी सीलिंग फ़ैन को चेक कर लें कि नट बोल्ट तो नहीं कटा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, लंबे समय से टंगे हुए सीलिंग फ़ैनों के ऐसे नट बोल्ट कट जाते हैं, जिससे कि हमारा बड़ा नुकसान और हादसा हो सकते हैं। इसलिए एक बार अपने नट बोल्ट को ज़रूर चेक कीजिए और समय पे बदलते रहें।